औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम करता हूँ अपने चैनल लर्नर्स पट में। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह के करम में मैं भी फिट फाट हूँ। आज की वीडियो का टॉपिक है कि काले तितर को सर्दियों की खुराक ख़त्म होने के बाद साफ़ा क्यों दिया जाता है और कैसे दिया जाता है, इस वीडियो से इंशाल्लाह आपको डिटेल से बताएंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह एक ही गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल के बटन को ऑल पर प्रेस कर दें ताकि जब भी इस किस्म की कोई नई वीडियो अपलोड की जाएगी तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। आप आसानी से वीडियो वॉच कर लिया करें। कोशिश कीजिएगा कि वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि किसी और का भी फ़ायदा हो जाए। सबसे पहले बताएंगे कि साफ़ा क्यों दिया जाता है और साफ़ा किस लिए दिया जाता है। साफ़ा जो होता है ना, जब हम तितर को सर्दी में खुराक देते हैं, ताकत वाली खुराक देते हैं, उसमें फिर जब सीज़न स्टार्ट होता है तितर को मस्ती देने के लिए साफ़ा दिया जाता है। तितर के अंदर जो मैल कुचैल होती है वो साफ़ करने के लिए दिया जाता है। साफ़ा से मुराद है मतलब है साफ़ करना। जिस तरह साफ़ा लफ्ज़ है, इसी तरह साफ़ करना, अंदर से मैल कुचैल मल्ली बादी हर चीज़ साफ़ करना को साफ़ा कहते हैं। हर शौकीन भाई मुख्तलिफ़ तरीके से अपने तितर को साफ़ा देता है। जो मैं तरीका अपनाता हूँ वो आपके साथ शेयर करूँगा। इंशाल्लाह आप एक बार तितर को देंगे तो इससे आपका तितर मस्ती भी ज़्यादा करेगा, बुलाई भी ज़्यादा करेगा और खुराक भी ज़्यादा खाएगा। ये गर्मियों का साफ़ा है। साफ़ा आमतौर दो किस्म का होता है, एक सर्दियों में दिया जाता है, गर्मियों में दिया जाता है। ठीक है, ये गर्मियों के तितर सीज़न के लिए है साफ़ा। ठीक है, जो 2-3 साफ़े बताऊंगा उनमें से आप एक अपने तितर को देंगे तो इंशाल्लाह आपका तितर अच्छी तरह बुलाई भी करेगा, अंदर से बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। तितर के अंदर कोई मैल कुचैल होगी तो वो भी साफ़ हो जाएगी। ठीक है, सबसे पहले आपने कोशिश करनी है कि आप मेडिकल स्टोर पे चले जाएं, वहाँ से आपको जेंटल मिलेगी सिरप। ठीक है, ये जेंटल की सिरप है। मेडिकल स्टोर से या वैसे सरकारी अस्पताल से भी मिल जाती है बच्चों के लिए। ये देखें जेंटल सिरप है। ठीक है, इस तरह की होती है और इसका ये देखें बिल्कुल आपको नज़र आ रहा होगा इसके लेबल। ये देखिए जेंटल। ठीक है, ये जेंटल सिरप है। ये आपने ले लेनी है। पहले तो इसकी कीमत 20 रुपये होती थी, अब तकरीबन 50-60 रुपये की आ रही है, ज़्यादा महंगी नहीं है। इसकी आपने 2 ढक्कन लेने हैं और बकरी का दूध लेना। ठीक है, बकरी का दूध और इसके 2 ढक्कन। एक दिन तितर को आपने ना पानी देना, खुराक कम मकदार में दें। ठीक है, तो इसके 2 ढक्कन और बकरी का दूध ले लें जितनी प्याली में आ सकता हो और 2 ढक्कन इसमें मिक्स करके तितर की प्याली में डाल दें। ठीक है, सारा दिन के वक्त देना है। सारा दिन तितर ये पानी पिएगा, तितर प्यासा होगा तो शौक से पिएगा। ठीक है, जब पी लेगा तो उसके बाद आपने सेकंड टाइम शाम के वक्त तितर को खुराक जो देनी है वो आप दे दें छिलके वाली दाल। ठीक है, इससे ये होगा कि तितर अंदर से बिल्कुल साफ़ हो जाएगा, मैल कुचैल उसकी साफ़ हो जाएगी। अगर कुछ बच जाए तो 1-2 दिन छोड़ के फिर ये एक बार देंगे। ठीक है, इसमें तितर थोड़ा सा अपने आप को हल्का महसूस करेगा। आपने जो एहतियात करनी है वो ये है कि तितरों के साथ नहीं रखना, तितर को छेड़छाड़ नहीं करनी जब साफ़ दें। ठीक है, क्योंकि तितर का अंदर से जो पेट वगैरह कीड़े बन जाते हैं पेट में, साफ़ इसलिए दिया करता है यदि अंदर से पेट में जो कीड़े वगैरह हो जाए वो मर जाए। ठीक है, और ये आमतौर आदमियों के लिए, बच्चों के लिए इस्तेमाल होते हैं, छोटे बच्चों के लिए दूध वाले होते हैं उनको दिया जाता है, जानवरों को भी दिया जाता है। तो आपने कोशिश करनी है कि ये 2 बार दें, एक दिन छोड़ के दूसरे दिन दें। ठीक है, तो उससे ये होगा कि आपका तितर बिल्कुल साफ़ हो जाएगा और फिर छिलके वाली खुराक दें, मस्ती भी करेगा। दूसरा साफ़े का जो तरीका है वो आपने टमाटर ले लेना। ठीक है, टमाटर आपने प्याली में डाल देना है, उसमें थोड़ा सा पानी डाल दें। ठीक है, तो कुछ देर पड़ा रहा फिर आपने तितर को डाल दें, अंदर से बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। फिर तीसरा जो तरीका है, देसी आसान तरीका है, और तरीके काफ़ी सारे हैं जो मैं मुद्दा करता हूँ बनाता हूँ, वो गुड़ है। ठीक है, गुड़ आप ले लें, उसको थोड़ा सा पानी में डाल दें। ठीक है, पानी में डाल दें वैसे ही या वैसे डाल दें तो आपका तितर जो है ना ये करेगा कि अंदर से बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। अगर ये आपने देना तो इससे पहले भी थोड़ा सा अगर 5-10 मिनट
پہلے گڑ دے دیں تھوڑا سا اتنے سے، تو تتر کھائے گا، اندر جو کیڑے وغیرہ ہوں گے تتر کے پیٹ میں اکٹھے ہو جائیں گے، جس طرح بچوں کو دیا جاتا ہے اس طرح آپ نے دینا، تو اس سے تتر آپ کا بالکل صاف ہو جائے گا اور خوراک بھی زیادہ کھائے گا، مستی بھی زیادہ کرے گا۔ اور تیسرا طریقہ جو ہے نا وہ ایک بازار سے میڈیکل سے ملتی ہے، وہ آپ کو نہیں بتاتے، چلو کوشش کرتے ہیں کہ سادہ ہو، گھریلو نسخے جات ہو۔ آپ لے لیں لہسن لے لیں، ٹھیک ہے، لہسن، ٹھیک ہے، اس کی ایک گری اس کا سبوت بنا لیں، ٹھیک ہے، وہ آپ تتر کو ڈال دیں یا ویسے کھا لیں، تتر کو کھلا دیں، اس سے بھی آپ کا تتر اندر سے بالکل صاف ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور ان 2-3 دنوں میں آپ نے کوشش کرنی ہے کہ تتر کو مستی نہیں دینی، مستی والی چیز نہیں دکھانی، تتروں کے ساتھ دے رکھنا، تتر کو چھیڑ وغیرہ نہیں کرانی، پھر انشاءاللہ میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں آپ کا تتر ایک تو سیزن میں بہت اچھی بلائی کرے گا، اور دوسرا آپ کا خوراک بھی زیادہ کھائے گا، تتر کی جونڈ وغیرہ جتنے بھی ہوگی ختم ہو جائے گی۔ اور امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ملتے ہیں نئی